चलो कैसे हैं सभी लोग, आप देख रहे हैं आपका अपना डेली व्लॉग। सो गाइस आज मैं जा रहा हूँ आज मैं जा रहा हूँ शादी पल्ली, बल्ले बल्ले। सो लेकिन अब आप इसको शादी पल्ली नाम सुन के हंस रहे होंगे कि क्या है ये शादी पल्ली, क्या है अब शादियाँ होती हैं। भाई हमारे अपना प्राइवेट गाँव है, यहाँ पे नाम हम लोगों ने रखा है। आप देख रहे होंगे मैं स्कूल के कपड़ों में क्यों हूँ, स्कूल के कपड़ों में इसलिए हूँ क्योंकि मैं भी स्कूल से आया हूँ। टाइम देख लो आप, टाइम भी दिखाना पड़ता है एक तो बार टाइम आप देख सकते हैं, 1:30 कितने बजे, 1:45 हो रहे हैं। तो अब 1:45 हो रहे हैं, अभी 2:30 बजे तक हम लोगों को निकलना है घर से। ट्रेन आने वाली है, ट्रेन अपनी आएगी 2:30 बजे और हम पहुंच जाएंगे 5-6 बजे तक शादी पल्ली। तो फिर वहाँ पे अमार वहाँ पे रहते हैं, तो अमार से मिलेंगे, थोड़ा छशके मशके मारेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, नचेंगे गाएंगे, ऐश करेंगे और क्या। तो चलो कपड़े चेंज करके निकलने के वक्त आपसे मिलते हैं, बाय बाय। भाई लोग हम लोगों ने कपड़े चेंज कर लिए हैं और कपड़े हम लोगों ने चेंज कर लिए हैं, तो अभी हम निकल रहे हैं स्टेशन के लिए। स्टेशन पहुँचते पहुँचते आधा घंटा लग जाएगा, आधा घंटा तो लग ही जाएगा माशाल्लाह से। तो 2:15 हो रहे हैं, 2:30 बजे तक हमें 2:45 बजे तक हमें पहुँचना है स्टेशन। 3 बजे हमारी ट्रेन है, बोले लोकल ट्रेन है भाई, बड़ी लोकल होगी ना, घटिया सड़ी इल्लू सड़ी सी वो ट्रेन है। क्योंकि हम लोग शादी पर जा रहे हैं भाई, वहाँ पे ग्रीन लाइन तो जाने से रही अब, वरना ग्रीन लाइन में चले जाते, लेकिन अब वहाँ जो जाती है ट्रेन उसी में जाना पड़ेगा। तो चलो मिलते हैं आपसे स्टेशन पे। ट्रेन अभी चल चुकी है, तो अभी आहिस्ता चल रही है। अभी ये देखें, यहाँ पे ये हैदराबाद का स्टेशन का बैक साइड है, यहाँ पे भी ट्रेनें चलती। ओ भाई डर लगा यार। सब्सक्राइब कर लेना बात के डेली व्लॉग। यो मेरे भाई लोग कैसे हैं आप सभी लोग। और अभी हम लोग शादी पल्ली पहुंचने वाले हैं, ये बस ख़त्म होने वाला है रास्ता। तो शादी पल्ली पहुंचने वाले, तो शादी पल्ली पहुंच के आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। तो भैया जी हम पहुंच गए हैं शादी पल्ली, हम पहुंच गए हैं, देख रहा है। तो भाई आ गए हम लोग। तो गाइस अभी घर पे जा रहे हैं, ये अभी बहुत दूर उठ रहे हैं, 10 किलोमीटर पीछे उतर रहे हैं ये लोग। तो वहाँ पे भी आ रहे हैं घर वाले, थक गया मैं तो। जाएंगे कार में, ये चलाएंगे, थोड़ी थोड़ी आती है, मजाक करो, फुल आती है। तो मिलते हैं घर पे, सही है ना। मैनू करती ने पुछना दोबारा, फिर रोटियां पकाई नाले मेरे गाने गाई। नाच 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 मित्रा तो दूर, अंबरा तो आई तू लगदी है हूर। हद तेरा नखरा तेरा की कसूर, मैनू ही पसंद तू कर दी जरूर। नाच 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 नाच। तो गाइस अभी हम लोग घर पहुंच चुके हैं। अमार के, ये अमार का घर है, माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत है। तो ये है शादी पल्ली। तो ये अब हम बहुत छोटा सा शादी पल्ली है ये। हाँ, तो लोग हंस रहे होंगे अभी नाम सुन के। कोई बता दे अपने गांव के बारे में। कैसे बताएं? तो अभी ये तो छोटा सा गाँव, वैसे छोटा था। नाम तो बताए, नाम क्या है? इसमें जो है ना, हम रहते थे, हम इसके दादागीर। हाँ तो छोड़ो बात। दादागीर का मतलब शुगर लगाना हमारे काम है। अच्छा, शुगर तो हम लगाते रहेंगे बाद में। तो अभी जब हम लोग जा रहे हैं छोटी शुगर मस्तियाँ करने, घूमने, मैं बाइक चलाऊंगा। ये बाइक
अमार ने भाई ने लिखवाई है, अमार ने। सही है। तो अभी तो हम सुबह आपको दिखाएंगे यहाँ का कबूल शो, गुल्ले शो, हर चीज का आपको दिखाएंगे कि शादी पली के जाम मजा। सुट्टा मजा है, डंडो मजा, सुट्टा मजा है लाफी। सो गाइस सुबह हो चुकी है और अदन जो है हम प्रिंटर में लगे हुए हैं। ये देखें लैपटॉप चल रहा है। सही है। प्रिंटर, ये रहा प्रिंटर। तो गाइस अदन ने प्रिंट भी की है। एक हमारी अपन दोनों की तस्वीर है, देखें बहुत बड़ी तस्वीर है। ये 2x2 फुट की है, 2x2 की। ये अदन अभी पजल्स बना रहे हैं इसके। ये हमारी तस्वीर देखें। तो गाइस बहुत बोर हो रहे थे ना, तो हमने सोच लिया ये कर लेते। अभी आज जुम्मा है तो आज तो जुम्मा है। वैसे जुम्मे की नमाज के बाद हम लोग बहुत घूमेंगे, बहुत घूमेंगे। तो भाई लोग अभी हम लोग आ गए हैं अपनी छत पर। ये छत है, ये सीढ़ियों पर जाएंगे। ऊपर छत पर टंकी लगी हुई है। हमार पता नहीं कहाँ पर है। तो चलो चलते हैं अपन सबके ऊपर। तो यो भाई लोग कैसे हैं आप सभी। ये देखो नज़ारा देखो यार पीछे का। ये अपनी सोलर लगी हुई हैं, सोलर प्लेटें लगी हुई हैं यहाँ पे, बहुत सारी सोलर प्लेटें। तो यहाँ पे अभी हमारे नीचे आपको मिलाएंगे उनसे भी। सबका दाम नज़ारा चेक करें ज़रा। मैं छत पर हूँ, वो खंबा उतारा जा रहा है वहाँ का। तो अभी आपको बैक कैमरे से नज़ारा दिखाते हैं ज़रा। तो भैया जी अब हमार आ गए। और हमार कैसे हो। यो मेरे जिगर के चल लो। यो मेरे जिगर के चलो। तो कैसे आप लोग रात देख रहे हैं, आपका अपना बूम दे लीव लो। तो भाई अभी सीन ये है कि हम लोग जा रहे हैं खुले रोड पे। मैं बाइक चलाऊंगा, बहुत तेज चलाऊंगा, बहुत तेज चलाऊंगा। हम जा रहे हैं कबूल शाह। आपको पता होगा जहाँ पे होती हैं कब्रें और असरात भी। बहुत दुख होता है यार वहाँ पे। जब भी जाता हूँ ना फ्रेश होके जाता हूँ। चल यार भैया फ्रेश हो गए। बाइक को भी फ्रेश करना पड़ता है भाई। हमार दर बैठी हमार नंबर प्लेट तो बड़ी प्यारी लगाई हुई है अपनी बाइक। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं ज़मीनों पे। सूरज देखें कितना प्यारा लग रहा है। तो गाइस चल रहे हैं अब ज़मीनों पर चलते हैं। पर ये हमारी ज़मीनें नहीं है, ये हमारे कज़नों की ज़मीनें हैं। मतलब हमारी एक किस्म की कि हमारे तो गाइस अभी हम लोग पहुंच गए अपनी ज़मीनों पे। सो क्या करना है अभी। हम दिखाओ तो पीछे सन्नाटे लगे पड़े, खाली पड़ा यहाँ। वो बच्चे भी देख रहे हैं हमारे जब मैं आप दिखाओ, मैं ज़रा बाइक घुमा के लगे।
अभी तक अदन ने बाइक भी बंद नहीं की इसलिए क्योंकि मैं दिखाऊं। तो हमारे को ज़मीनें तुम्हारे को दिखाते हैं अभी ज़मीनें बैक कैमरे से। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। गाइस हम जा रहे हैं ज़मीनों के अंदर। अंदर मीन्स यहाँ पे खेत लगे होते हैं वहाँ जा रहे हैं। दिखाई नहीं रहा है ये भैया जी बाइक चला रहे हैं। हाँ भाई ये बाइक चला रहे हैं बहुत फनकारी मार। वो देखो ऐसे वैसे तो दिखा नहीं रहा। गाइस साहिल लोधी है ये, साहिल लोधी। वैसे दिख रही होगी आप आहिस्ता तो कोई तू देखने नहीं दे रहा भाई। देखे भगाने इसको देखे ये होती है चुलपाई। चल बंदा दिखाए हर चीज़। आगे तो बंदा आ भाई रहा है। ये रही ज़मीनें। तो अंदर जाने के लिए ना बहुत मेहनत लगती है। वो हम आपको सुबह कल का व्लॉग में दिखाएंगे। ये आज का व्लॉग बस यहीं तक था। नहीं नहीं यहाँ तक नहीं था ना, अभी चलेंगे ना आगे। अभी मकड़ा होगा इतना बड़ा। क्या ये है हमारी ज़मीनों का हार ही है। हमें काउंटर भी तो दिखा दे यार। ये वाटर है मसला घूम रही है। आ रही है। और देख रहा बंदे पागल हो गए। कहाँ जा रहे हैं अपन लोग? देखो हमारी मैंने इतनी देर भगाया हमारी बाइकों की चेन की आवाज़ें आने लग गई है। तो भाई अब जो है ना इस वाटर में हम बहुत नहाते हैं। ये वाटर दिख रहा होगा साइड में। गंदा पानी है गटर का। ये देखिए गन्ना गन्ना है। सारी काम कर रहे हैं। गन्ना आ गया गन्ना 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 आ गया गन्ना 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 रोक ले बिल्कुल। तो गाइस 2 मिनट। गाइस ये गन्ना है। अंदर भी चलते हैं हम। बाइक खड़ी करें आ जाए अदन। गाइस बहुत मुश्किल है यहाँ से उतरना। तो गाइस अब जंप खानी है। लॉन्ग जंप। रेडी स्टेडी एंड। गाइस बहुत डर लग रहा है। गो हमारे मगरे बोल रही है चल यार। मिल गए गाइस चला हो गया। हो गया। तो गाइस आप देख रहे हैं गन्ने को। ये होता है गन्ना। जाएंगे हटियो। अब अदन वापस जाने की तैयारियों में रुक जाएं। चले जाएं। चले गए अब मेरी बारी। गाइस बहुत मज़ा आ रहा है। तो गाइस अभी मिलते हैं। नहीं सर तो मिलते हैं बाद में। यो मेरे जिगर के चल लो तो कहते हैं आपसे। और आप देख रहे हैं आपका अपना डेली व्लॉग्स। सो गाइस आज का व्लॉग बस नहीं तक नहीं था। अभी हम लोग जा रहे हैं कहीं पे। भाई आज का व्लॉग बस यहीं तक था। लेकिन ना उससे पहले कि मैं हैदराबाद जा रहा हूँ। जब हम आए थे तो यहाँ पे 4 दिन का ट्रिप हो गया अब हमारा कंप्लीट। तो अब हम लोग जा रहे हैं हैदराबाद। आज है ट्यूसडे नहीं आज है मंडे। तो रात को हम आए थे नहीं परसों रात को हम लोग आए थे। 3-4 दिन हो गए। परसों रात को मतलब हम लोग वो व्लॉग बनाया था। तो 2 दिन से हम यहाँ घर पे ही नहीं थे अपने। हम लोग पता नहीं कहाँ गए हुए थे। तो अभी हम लोग ये वापस जा रहा है ना उसको चांद छोड़ रहा है हमारे। अच्छा वो आखिर में एक और चीज़ नहीं है वीडियो कैंसिल करके मत जाना। अभी आखिर में कोई चीज़ है। और अभी हम लोग शादी हमीरपुर जा रहे हैं। तो ये भी हमारे साथ जा रहा है। गाड़ी में जाएंगे फिर वहाँ से ट्रेन पे चढ़ेंगे। ट्रेन पे चढ़ने के बाद चलते मिलते बाद में लाफ। अदन को छोड़ दिया है। लेट हो गए थे अदन उनको छोड़ दिया है। सो अभी जो है क्या नाम है उसका हमारा एक सब्सक्राइबर है उसने हमारे को एक वीडियो भेजी है। वो कह रहे हैं हमारी वीडियो एक व्लॉग में ज़रूर लगाइएगा। तो उसकी वीडियो दिखाने के लिए अब उसकी वीडियो दिखाते हैं। उसने कुछ डेली व्लॉग की जैसे अच्छाई होती है उसकी तारीफ की है वो की है। सो बोल रहे थे व्लॉग में ज़रूर लगाइएगा आपका मेहरबानी होगी। सो अभी वो दिखाते हैं आपको वीडियो। सो अदन छोड़ रहे हैं। घर बहुत खाली खाली सा हो गया तो फिरते हैं उस वीडियो में जो आपको दिखानी है। तब तक लिया जाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम काशिफ है। मैं डेली व्लॉग्स चैनल है यूट्यूब पे। अब आपका अपना चैनल है। मैं उस चैनल का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। मैं चैनल की हर वीडियो लाइक करता हूँ, कमेंट करता हूँ एंड शेयर करता हूँ। मेरी दरख्वास्त है कि आप अमार एंड अदन का चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, उन्हें हौसला दें ताकि वो नई नई वीडियो आपके लिए बना सके।